पर चिंटू भाग क्यों रहा है? उसने क्या देख लिया? दुनिया इतनी बड़ी है और मैं इतना छोटा। सपने अपनी दुनिया में थे, किसी ने चिंटू को देखा तक नहीं। भूख भी लग रही थी और डर भी। तभी उसने पीछे से एक आवाज सुनी। चिंटू का दिल जोर से धड़क रहा था। क्या ये दोस्त है या चिंटू के लिए नई मुसीबत?